बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद है सारे खैरियत नाल होणगे। हाँ जी, अज तकरीबन पूरे पाकिस्तान दे विच चूँकि मॉनसून का सिलसिला जारी है, सैकेंड स्पैल चल रहा है तो बारिश हो रही है। बहावलपुर दे विच भी उस सिलसिले नाल अज बरोज़ मंगल के साढ़े क्लीनिक के बाहर का माहौल इस टाइम जोड़ा है जी बारिश जारी हो सारी है बड़ी स्पीड नाल, बल्कि हुण थोड़ी जी कोई थमी है बारिश। तो असी क्लीनिक पे बैठे हैं, बस इंजॉय कर रहे हैं ज़रा बाहर बैठे। तो मौसम माशाल्लाह बेहतरीन होया ते अल्हम्दुलिल्लाह। अच्छा, जिन्ना ज़बरदस्त मौसम होया है तो इसे दे नाल जिहड़ा है ना जी ये मौसम थोड़ा जिहा खतरनाक भी हुंदा है, चूँकि बारिश बहुत ज़्यादा हुंदी है। इहदी वजह कोलों जिहड़ा पानी खड़ा हो जाता और उस तो अलावा कुछ मकान वगैरह कच्चे जिहड़े लोग उन्हां वास्ते परेशानी हुंदी है। तो उस दे नाल अजकल जिहड़ा ना जी सानूं पक्के ते मकानां वालियां नूं भी बड़ी परेशानी है, खासकर यजमान रोड ते जिवें पानी अंडरपास ते खड़ा हो जाता है, किसी का भी गुजरन का रस्ता नहीं है। तो साडे नाल कासम भाई मौजूद ने, ये आए ने यजमान तो। कासम भाई, कितना पानी खड़ा है? बहुत ज़्यादा जी पानी खड़ा है तो बहुत परेशानी का बायस बने जी। बहुत मुश्किल निकले जी उतों। गड्डियाँ बंद तो नहीं हो रही थे लोगों की? काफ़ी सारिया बंद हो रही हैं जी उतों। अच्छा हाँ जी, देखो जी, यजमान रोड के उत्ते ना बहुत ज़्यादा पानी खड़ा हो जाता है तो असीं ज़िलाई इंतजामिया नूं रिक्वेस्ट करते हैं कि मेहरबानी करो, कोशिश करा करो कि जो बारिश का मौसम होवे, तुहाडे कोल चूँकि महकमा मौसमियात नाल पता चल जाता है कि बारिश होने वाली है तो होर तो कोई हल नहीं हो सकता। वो सियासतदानां दीयां मर्जियां ने कि पता नहीं वो कितना अरसा हो गया। बच्चे साढ़े भी जवान हो जाने ने मेरा ख्याल है जो सैट होएगा मामला। मगर चलो होर कुछ नहीं तो कम अज़ कम उत्थे कोई एक जनरेटर लगा के जो फीडर ला के तुसीं पानी कढ़दे हो वो तो थोड़ा टाइम नाल कढ़ दिया करो, ताकि आवाम जिहड़ा है ना परेशानी तो थोड़ा जिहा बच सके। तो अपना बहुत सारा ख्याल रखियो, बारिश का मौसम है, कोशिश करो कि अपना ते अपने बच्चों का ख्याल रखो, गैर ज़रूरी सफ़र ना करो और अपने घर दे विच रहो। और हर किस्म के जिहड़ा है बिजली के पोल वगैरह है ने, इन्हां कोलों महफूज रहो। अल्लाह ताला साडे मुल्क पाकिस्तान की खैर करे, सारिਆਂ ਦੀ हिफाजत होवे। जज़ाकल्लाह, अल्लाह हाफिज़।